पक्षी आसमान में उड़ते हैं, लेकिन इसे देखकर आपको भी शक होने लगेगा कि पक्षी आसमान में उड़ते हैं या फिर पानी में। दरअसल यह है दुनिया का सबसे क्यूटेस्ट पफिंग बर्ड, जो कि नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में पाई जाती है, जहां पर यह ज्यादातर मछलियों का शिकार करती है। इसके पास छोटे और परफेक्ट विंग्स होते हैं, जिनकी मदद से यह डाइव कर मछलियों की तलाश में 131 फीट पानी की गहराई में पहुंच जाती है। अब आप सोचोगे कि ये इतनी बेहतरीन तैराक है तो उड़ नहीं सकती, लेकिन ऐसा नहीं है। ये 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ भी सकती है। इन सब खूबियों के साथ इनकी सबसे खूबसूरत खूबी है इनका डांस, जो कि मीटिंग सीजन में फीमेल को अट्रैक्ट करने के लिए किया जाता है और फिर एक दूसरे की वीक को रब करके ये प्यार जताते हैं। ये एक बार पार्टनर चुनने के बाद पूरी जिंदगी उसी के साथ रहते हैं।